बोलो। आई विल एक्सप्लेन टू यू हाउ टू एक्सप्लेन योर रूटीन। इज इट क्लियर टू यू? पवन यू डियर ओके okay. हाँ जी सर हाँ जी रिपीट कोटिडियन कोटिडियन ला रूटीन कोटिडियन। इज इट क्लियर टू यू? ला रूटीन कोटिडियन यस रिपीट आफ्टर मी ला रूटीन कोटिडियन ला रूटीन कोटिडियन यस। इज इट क्लियर टू यू? अब मैं फॉर एग्जांपल इफ आई विल आस्क यू इफ आई आस्क टू यू टेल मी समथिंग अबाउट योरसेल्फ प्रेजेंट वू सिल वू प्ले Présente vous, we have verb présente. Présente okay. is my verb to present. Present, हाँ जी. यहाँ पे ई के ऊपर ये वाला एग्यू आएगा, ये वाला. Présente, रेप्ट क्या प्रेमवा? Présente. Présente. Now for example, if I ask you to tell me something about yourself, बोलो présente vous. Présente, क्योंकि vous présente easier लगेगा vous के साथ. So présente vous, s'il vous plaît. बोलो मेरे साथ आप प्रेजेंटे वू सिल वू प्ले सिल वू प्ले। मेरे साथ साथ बोलो लैंग्वेज को आप सर ये कैसे आया वी प्रेजेंट योरसेल्फ ये तो प्रेजेंटे वू सिल वाला सिल वू प्ले होता है प्लीज सिल वू प्ले का क्या होता है अच्छा पूरे पूरे का मतलब ये है सिल वू प्ले यस एग्जैक्टली exactly présentez vous s'il vous plaît s'il vous plaît kya hota hai please literally meaning of s'il vous plaît is please is it clear to you my s'il vous plaît s'il vous plaît s'il vous plaît say clear now repeat after me s'il vous plaît présentez vous s'il vous plaît bolo mere sath aap please présentez vous s'il vous plaît présentez vous s'il vous plaît La routine quotidienne. बोलो मेरे साथ आप La routine quotidienne. Présentez-vous s'il vous plaît. Yes. Présentez-vous s'il vous plaît. S'il vous plaît. La routine quotidienne. La routine quotidienne. Yes. अब मेरी बात को ध्यान समझना. You have to understand me now. We have verb être and avoir. Say clear. Now, for example. For example. Let me explain the things in a very detailed way. Être and avoir is very important in terms of past activities. In terms of past activities. क्या होता है a team? Past है क्या? Now for example, we have English made go, went, gone. Is it clear to you? Yes. We have verb walk, walked, walked. We have verb find, found. अब मुझे एक बात बताओ यहाँ past का मतलब क्या है? It means past आपने learn किया English में. अगर मैं आपसे अगर आप मुझे हाँ जी कर रहे हो मैं आपको बोलूँ कि walk walk है तो go goed क्यों नहीं है? क्योंकि sir फिर ये by heart ऐसे ही है ये rule ही है. Found है तो find finded क्यों नहीं है? ED क्यों नहीं लगा इसमें? Because we have ऐसे ही मेरे को French में कुछ कुछ चीजें learn करनी है. If we have verb aller. Now for example, if we have verb aller, say clear the course. If we have verb aller, the past of aller would be ague. यहाँ पे ई का ए साउंड निकलेगा आपका. अब फॉर एग्जांपल वी हैव वर्ब मार्शे रेप्ट यहाँ पे हुआ मार्शे मार्शे इसमें वर्ब टू वॉक हाँ जी मार्शे इसमें वर्ब टू वॉक कॉस्ट ऑफ मार्शे वुड बी ई एग्यू लेकिन वाली सिचुएशन में सी बोल थोड़ा हूँ ब्रेकफास्ट कर दिया है. इज इट क्लियर टू यू? क्लियर सर. क्लियर हो रहे हैं आपको? हाँ चल रहे हैं. क्लियर है आपको? क्लियर सर. नाउ फॉर एग्जांपल इफ वी हैव वर्ब वनीर अभी हम पेपे करेंगे पेपे करेंगे वनीर पेपे इज वन यू ये करना है वन यू वनीर इज माय वर्ब टू कम बट वनीर पेपे इज नॉट वन ए नो ये एग्यू नहीं वन यू वनीर पेपे इज वन यू ये हमें लर्न करना है.
वनीर इज टू कम वनीर पेपे इज वन्यू वी हैव अ रवनीर रवनीर पेपे इज रवन्यू रवनीर पेपे इज रवन्यू इज इट क्लियर टू यू वी हैव अ व्हाट आई वुड से travailler repte après moi travailler travailler is my verb to work travailler is my verb to work so we have a conjugation is e aigu travailler travailler e aigu sir savar ka jaise su aayega yes savar pulvar ka pu savoir is my verb to know rep pe aapne bahut important cheez hai ye savoir is my verb to know savoir ka past kya hoga su dekho ek hi samajhni hai ya to past mein aapka major you lagega ya aap lagega e at you ab jaise for example we have verb vulvar vulvar pepe is vullu ye past hai e n u Bulwar Pepe is Vulu. Yes. Now, for example, let me work on this La Routine Quotidienne. Now, for example, La Routine Quotidienne. Quotidienne. Say that it Say what through. Daily routine, whatever you're doing. Bolo se ma taash me naashe, je ne sais pas. Bolo mizad aap. Se, bolo mizad. Se ma taash. Taash. मेनाजर से मैं ताश मिनाजी मेनाजर रेपते आपने मौत से लुप्त है ताश ताश मेनाजर ताश ताश मेनाजर रेपते आपने मौत से लुप्त है से मैं ताश मिनाजर तभी वहाँ से वाटर यू नो द जैसे आप घर का काम करते हो यू नो यू हैंडल योर डेली रूटीन वर्क नाउ फॉर एग्जांपल I do dusting, I do sweeping, I wash the utensils, I wash the clothes. Say mataash, I take care of my infant. Mataash menajer. Say mataash. Taash. Taash menajer. Repte apre moi. Taash menajer. Repte apre moi. Taash. Taash hota hai apka task. Literally meaning of task. Pavan samajh aa raha hai? Haan ji sir. Literally Tash. Meaning of Tash is your task. Task. Menager. Tash menager say that is why your household work. Is it clear to you? This is my yes. This is my Tash menager. Say Tash menager. Tash menager. Exactly. Is it clear to you? Anji. Domestic duties we called as tash menager. Is it clear to you? Now, mere saath bolo, nowadays, what to say nowadays? Nowadays. Kyunki main aapko language ka proper hold bata raha hu ki language hold kaise karni hai aapko. If I ask you, nowadays, men do their share of household chores. Choring hoti hai, you know what is choring? English mein? चोरिंग क्या होती है जो आप डेली काम करते हो जैसे फॉर एग्जांपल हाँ जी हाउसहोल्ड चोरिंग फॉर एग्जांपल डेली यू वेक अप इन द मॉर्निंग डेली यू हैव योर ब्रेकफास्ट डेली यू वॉश योर यूटेंसिल्स डेली यू ब्ला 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 डेली यू ड्राइव योर कार एंड कम टू द ऑफिस सो दैट योर डेली चोरिंग है चोरिंग दैट योर चोर्स यस चोर्स हां जी That your chores. So nowadays men do their share. अगर मैं बोलूँ nowadays, अगर मैं खाली nowadays की बात करूँ, so repeat after me. My team, the very important phrase, the no shoot. ये बोलना है आप में शुरू से ही क्योंकि हमें test का pattern pick करना है, तो शुरू से मैं थोड़ा सा intensity आपको सिखा रहा हूँ. The no shoot. रेपते आप पे हुआ. The no shoot. रेपते आप पे. The no shoot. दिख रहा आपको? The no shoot अगर मैं. हाँ जी सर. In today's age, nowadays, the no shoot. Repte apne mua. The no shoot. Repte apne mua. Silgu play. The no shoot. Ab man ko hum kya bolte hain? Bolo. Om. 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 Because H would be silent at the end. From the starting H would be silent. Okay. So that is Om.
ओम एंड फार्म से क्लैर। नाउ यहाँ पे बहुत सारी मैन है तो बहुत सारी मैन के लिए ले लगेगा आर्टिकल ले एल ई एस लेते हैं क्योंकि एस और आपका वो कॉन्स्टेंट कंबाइन होगा कंबाइन हो जाएगा ले जोम द मैन से क्लैर डू। अब देखो मैन डू देखो मैं आपको लिटरली ट्रांसलेशन करा रहा हूँ एग्जैक्ट मो वेरी गुड फेयर डू क्या हो जाएगा आपका फेयर। अब क्या हो गया नाउ जे बहुत सारे हैं तो क्या देगा फोन हमने किया था फोन लास्ट में प्लूरल हाँ जी हाँ जी दे यार दे वाला दे के लिए यूज होगा नू पे इल एल पे नू फेजों वो फेज वो फेजे आ आ इल एल इल एल फोन वो फेज होगा पवन वो फेजे हाँ जी सर वो फेज इल एल फोन से क्लैप नाउ मिक इस The no jour les hommes font. The man do. The no jour c'est clair. Les hommes font. The man do. C'est clair. The man font is my do. Font. अब देखो their share of their share. हम share को वैसे बोलते हैं share करना ये भी अब पाहताज को ध्यान से मानना पाहताजे पाहताजे से तादिर पर लेकिन यहाँ पे शेयर ये शेयर नहीं है यहाँ पे क्या कि उसका भाग फॉर एग्जांपल देखो लैंग्वेज में आपको सेंस दिखा रहा हूँ मैं बोलूँ कि ये मानो आप हस्बैंड वाइफ हो हस्बैंड कह रहे कि ठीक है ये मेरा पार्ट है ये तेरा पार्ट है मैं ये करूंगा मैं वो करूंगा तो देयर इज अ पार्ट पार्ट से क्लियर टीम इज इट क्लियर टू यू यस सर। देखो ये चीजें ना आपको बोलने के लिए आती हैं और आपको मैं अभी से डे वन से सिखा रहा हूँ सो दैट कि एक एक लाइन में आप सीखोगे तो आपको आगे जाके प्रॉब्लम फेस नहीं होगी। तो दो जोर लेसों फॉर लर लर क्या है देयर लर लर क्या है देयर लर पाह पाह यस लर पाह पाक से तो दिल कुआ से वो तो पाठ पाखती हम बोलते हैं पाखती से दिल कुआ योर पाठ लर पाख इट मींस व्हाट आई एम सेइंग ओवर हियर नाउअडेज मैन डू देयर पार्ट ऑफ द हाउसहोल्ड कि अब जो मैन है वो भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं से क्लास सो बोलो द नो जोर लेजों फॉर लर पाख द नो जोर लेजों फॉर लेजों पाख ताश में नाश है लेपा दे ऑफ दे ताश में नाश है से क्लियर माय टीम इज इट क्लियर टू यू दे ताश में नाश है से क्लियर माय टीम यस ओके से क्लियर सो टीम रेप ते अपने वहां से रूप लेना फॉर एग्जांपल इफ आई विल से द नो दे नो द नो शूर थोड़ा सा इधर पे क्या हुआ ताश मिनाजे से क्लियर द नो शू ले जोम फॉर लख पाख दे ताश मिनाजे से क्लियर सो रेप पे आपने वो इफ आई विल से नाउअडेज मैन मैन ले जोम रेप पे आपने वो द नो शू रेप पे आपने वो द नो शू से क्लियर द नो शू आपने ऑब्जर्व टीम बोलो मेरे लैंग्वेज को ऑब्जर्व ऑब्जर्व टीम आई एम टेलिंग यू दैट्स अ रियलिटी पवन इफ यू रियली वांट टू क्लियर योर टैप एंड व्हाट आई वुड से हैरी ये चीजें आपको यू नो ये आपको बोलना होता है टैप में मैंने ऐसा फील किया ये बोलना है आपको क्योंकि आपका ना रोल प्ले होता है रोल प्ले में क्या होता है कि आपको मैं टेक्निक देता हूं बट वही टेक्निक बोलनी है इफ आई विल गिव यू 50 टेक्निक्स If I say ki you have to speak only these techniques in front of a trainer, क्योंकि tap इतना simple, tap is कहने को बहुत tough है, but for me
एंड फॉर माई स्टूडेंट जैसे आप भी हो, टेस्ट वुड बी वेरी इजी टू बी ऑनेस्ट द मोमेंट यू विल पार्टिसिपेट विद मी, क्योंकि मैं आपको टेस्ट की टेक्निक देता हूँ जो आपको अप्लाई करना है, यू हैव टू बिकॉज यू हैव टू गो फॉर योर टेक्निक्स फर्स्ट. नाउ फॉर एग्जांपल आई एम आस्किंग समथिंग टू यू एंड यू हैव 50 टेक्निक्स, इट इज जस्ट यू हैव टू रिवॉल्व दोस टेक्निक्स एंड योर टेस्ट विल गेट क्लियर. सो टेस्ट को आगे बढ़ने के लिए इट्स बीन ओनली 3 and 4 days वी जस्ट स्टार्टेड, बट नो ऑब्वियसली एवी दमो, बोलो एवी दमो, एवी दमो, एवी दमो, रेपते आपने हुआ एवी दमो, रेपते आपने हुआ सिल्वो प्ले, एवी दमो, एवी दमो, रिपीट करो लैंग्वेज प्लीज, एवी दमो, एवी दमो सितरिक्वा ऑब्वियसली, एवी दमो सितरिक्वा ऑब्वियसली, से क्लियर टीम, इज इट क्लियर टू यू? यस सर. देखो टुडे सेशन वुड बी वेरी इंटेंसिव समटाइम्स, सो यू हैव टू रिपीट आफ्टर मी एवी दमो ऑब्वियसली, ऑब्वियसली एवी दमो, एवी दमो, सी क्लियर पवन? एवी दमो, हां जी एवी दमो. पवन यू विल से हां, द मॉर्निंग आई वेक अप एट 6 o'clock मे बी, सी क्लियर? इज इट क्लियर टू यू? यस क्लियर. Pavan and team, listen to me very carefully. We have serve a pattern in French. We have serve pattern in French. Serve क्या होता है हैरी? कुछ ऐसी वर्ब हैं जो बड़ी सर से स्टार्ट होती हैं. By mistake सर से स्टार्ट होती है. One self pattern से स्टार्ट होती है. जैसे हम बोलते हैं कि I wake up myself, you wake up yourself, he she wake up himself, maybe. Yeah. कई बार use करते हैं. जैसे आपने देखा हो कि अगर हम बोलते हैं कि टेल मी समथिंग व्हाट इज अवर माय सेल्फ ब्ला ब्ला ब्ला, सो हमारा एक पैटर्न है फ्रेंच में जो माय सेल्फ वन सेल्फ पैटर्न में चलता है. वन सेल्फ को मैं कन्वर्ट करता हूँ माय सेल्फ, योर सेल्फ, हिम सेल्फ, हर सेल्फ में. से क्लियर? मेरे ख्वाब है रेवैये, रेवैये इसमें वर्ब टू वेक अप, रेवैये. We have verb रेवैये, रेवैये is my verb to wake up. लेकिन ये मेरा सर वर्ब है. मेरा जो रेवैये है टीम, मेरा जो स्टार्ट होगा वो सर से स्टार्ट होगा. It means full verb क्या हो गया ये? To wake up oneself. सर मेरा क्या है? Oneself. French में ऐसी verbs हैं Harry and team जो मेरा सर से स्टार्ट होता है. It means oneself pattern से स्टार्ट होता है. Say clear. उसको मुझे समझना है. सर रेवैये, बोलो मेरे साथ सर रेवैये, बोलो सर रेवैये, सर बाई में, बोलो सर रेवैये, सर बाई में. मेरी वर्ब बाई में, आई वांट टू टेक अ बैथ. सर बाई में, बोलो सर बाई में, सर बाई में, बाई में इज माई वर्ब टू टेक अ बैथ. बोलो सर दूशे, सर दूशे इज टू टेक अ शावर. सर दूशे, दिस इज डेली रूटीन. Sir Dushe is to take a shower. So over here, main no EC. Dushe is to take a shower. So these are the verb which is starts from sir. So there are lot of verb which bolo sabiye. Bolo me sada sabiye. Bolo Pawan. Sabiye. Sabiye is my verb to dress up. Sabiye. Sabiye. Sabiye is my verb to kyunki. मैं क्या कह रहा हूँ? टू वेक अप वन सेल्फ, सर लगा रहा हूँ. सर बाय ने टू टेक अ बैथ वन सेल्फ, टेक अ शावर वन सेल्फ, सर बी टू ड्रेस अप वन सेल्फ, से क्लियर? सब सब बना दे रेप पे आप. सर सा के आगे वो क्यों नहीं लगाया? ई क्यों नहीं लगी? क्योंकि एच तो वोवल नहीं है. वोवल है फ्रेंच में. एच अगर वोवल नहीं है तो हम आ से शुरू करेंगे. आप ये सा ये, से क्लियर? ओके ओके. वोवल काउंट करते हैं. ओके सर. क्लियर? एच को वोवल इन टर्म्स ऑफ एच इज हम पोस्ट ऑफ में लगाते हैं बिकॉज एच वुड बी साइलेंट. आगे का क्या है? आप. ओके. सर बाला दे, सर बाला दे टू. हम अपनी हेल्थ के लिए मॉर्निंग वॉक करते हैं, वॉक करते हैं. सर बाला दे सैर करना, टू वॉक है सर. से क्लियर? हां जी. बट हाउ टू कंजुगेट सर वर्ब? सर ये जो बोलो मेरे साथ सर रेवैये, सर एक एक मिनट यहाँ पे.
रवैये बेसिकली रवैये था बापू बेटा, लेकिन रवैये हमेशा स के साथ आएगा वन सेल्फ पैटर्न है ये, क्लियर। सर बाई ने हमेशा आपका सर के साथ आएगा, टू टेक अ बैच वन सेल्फ। Sir, Dushi is to take a shower, to take a shower oneself. Sabye is to dress up oneself. Sir, Balade. Sir, ये क्या था actually? Sabye, बोलो Sabye, बोलो Sabye, Sabye, बोलो Sabye. Yes, Sabye is to dress up oneself. Say clear. Sir, Balade. Sir, Balade is to take to go for a walk. To walk. आपने उस दिन 170 सर्वर्ब भी भेजे हैं, तो फिर मतलब हम जैसे कि हम जब राइट करते हैं तो उसमें वो सिंपल वर्ब्स भी आते हैं, तो फिर सर्वर्ब वहाँ पे हमें ये देखना पड़ेगा कि ये वन सेल्फ पैटर्न वहाँ पे आपको है आपके पास 117 सर्वर जो मैंने आपको भेजी थी, अगर वो आपको टिप्स पे है आपको फ्रेंच की फ्लुएंसी में कोई नहीं रोक पाएगा, देन दैट्स अ रियलिटी। कल इवैल्यूएशन हुआ था मेरा स्टूडेंट टीम के साथ, सब वर्ब पैटर्न से दे स्पोक फ्लुएंट, क्योंकि सब वर्ब की ना अपनी बहुत बड़ी टेक्निक्स हैं, सब वर्ब एक ऐसी वर्ब्स हैं कि इसमें इतनी ब्यूटीफुल कुछ भी काम करना सब आपका काम आएगा। जैसे फॉर एग्जांपल वी हैव से लोंशे, मुझे स्ट्रेच करना है, मुझे स्ट्रेच नहीं पता कि व्हाट इज स्ट्रेच इन फ्रेंच, लेकिन अगर सब वर्ब नहीं है मेरे पास तो आई कैन नॉट स्पीक द लैंग्वेज। से लोंशे, से क्लेयर, वी हैव लॉट ऑफ सब वर्ब पैटर्न व्हिच इज वेरी वेरी सम म्यूजिक, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ब है सम म्यूजिक, सा म्यूजिक, सा बोल में सा सा म्यूजिक, सा म्यूजिक में वांट टू एंजॉय, सा म्यूजिक। अगर मुझे एंजॉय नहीं पता इंग्लिश में, कहने मैं बोलूं कि मुझे मुझे बहुत ज्यादा यू नो व्हाट आई वुड से एंजॉय टू से एंजॉय इन हिंदी एंटरटेनमेंट, मुझे मनोरंजन करना है। अब मुझे नहीं पता कि हाउ टू से मनोरंजन इन इंग्लिश, सो आई कैन नॉट पुट दैट अ वेरी कॉमन थिंग एंजॉय, लेकिन अब मेरा फ्रेंच में हम इसको साम्यूजे पैटर्न पे लिख जाएंगे, क्योंकि अगर मेरे को सब अब नहीं पता तो आई कैन नॉट से एंजॉय एनीथिंग, यू डोंट नो एंजॉय। यदि आप इंग्लिश में बात करो मैं बोलूंगा मनोरंजन। सर जी अगर ऐसा कोई अभी अगर हम बोलते कि मैं एंजॉय कर रही हूं तो सब अब यूज होगा, अगर हमें ये कहना कि दे आर एंजॉयिंग तो फिर भी सब अब यूज होगा। फिर ये सारा को कंजुगेशन सिखाता हूं मैं, देखो जैसे फॉर एग्जांपल we have worked sir revaiye clear clear end of the day with my e running verb so what is the formula of e running verb tell me sir e s e yes e o n s o n s e z e n t e z e n t clear। ab ek cheez yahan pe aapko samajhni hai, in case of dekho mera hai sir, sir sir is one cell, जब मैं सर को य से पहले मैं य लेके आऊंगा आए, सबसे पहले मैं कॉन्जुगेट उठाऊंगा सर, सबसे पहले मैं सर कॉन्जुगेट करूंगा, मेरा आए के साथ क्या हो रहा है एंजॉय माय सेल्फ, तो माय सेल्फ इज यम, तो मेरा सर जो है वो म में कन्वर्ट हुआ य के केस में, क्योंकि मैं उसको वन सेल्फ को माय सेल्फ में कन्वर्ट करूं इंग्लिश में भी, सो यहाँ पे माय क्या हो जाएगा यम यम स इनकी यम यम अम्यूज, व्हाई अम्यूज बिकॉज़ ईयर हट के मेरा ई लगेगा से, और यहाँ पे क्या आ जाएगा यम अम्यूज आगे यम अम्यूज से क्लियर, इज इट क्लियर टू यू, क्लियर ट्यू, इन केस ऑफ ट्यू से क्लियर टू तम्यूज, क्योंकि इन केस ऑफ ट्यू ट्यू माय ट्यू इज कन्वर्टेड इन स इज कन्वर्टेड इन टू त, तो टू तम्यूज से क्लियर,
क्योंकि मुझे स म त बोलो म स जो मेरा कन्वर्ट स स को मुझे कन्वर्ट करना है शंके में माँ के साथ, क्यू को करना है त के साथ. क्लियर पवन? इज इट क्लियर टू यू? हाँ जी हाँ जी. इन एल मेरा स ही रहेगा, स ही रहेगा. इन एल मेरा स ही क्योंकि वो हिमसेल हर सेल्फ पैटर्न पे जाता है तो ही इन एल मेरा स ही रहेगा. इज इट क्लियर टू यू? तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आमियस, तो क्या हो जाएगा इल एल साम्यूस. इज इट क्लियर टू यू? क्लियर. हाँ जी सर. इन केस ऑफ नो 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 आएगा. ओके स जो मेरा एक तो मेरा नो हो गया वी. इज इट क्लियर टू यू? तो मेरा जो स जो मेरा स है नो के केस में स भी नो बन जाएगा. एक तो नो मेरा क्या है वी, एक मेरा नू है जो स जो है वो भी नू बन जाएगा. बहुत सिंपल है ये समझना पड़ेगा आपको. मेरा स क्या वन सेल्फ है, मुझे वन सेल्फ को माय सेल्फ योर सेल्फ में कन्वर्ट करना ही करना है कॉन्जुगेशन. ये लर्न करना है. शम मा म्यूज बोलो शम वो सही. आप पांचवी बॉक्स करो फिर नाम चुनो. शम आ म्यूज चूता म्यूज इल एल सा म्यूज नू के साथ नू आएगा. देखो एक तो नू क्या है वी, एक मेरा जो स है वो भी तो कन्वर्ट होगा ना. नू के केस में स नू बन जाएगा. नू नू जा म्यूजो. वू के केस में स वू बन जाएगा. वू वू जा म्यूजे से क्लैप म्यूजे. इज इट क्लियर टू यू? एंड इल एल इल एल एल साम अम्यूज. इल एल के केस में मेरा हमने क्या किया है इल एल के केस में स सही रहा है प्लूरल में सारे हां जी. इल एल साम म्यूज से क्लैप माइंडी. इल एल साम मेरे साथ बोलो आई एंजॉय माय सेल्फ. शम अम्यूज बोलो. शम अम्यूज सिंपल है. जैसे भी आप सर सर पाइने सब बाइने. अब क्या बोलोगे ईयर घट के ई आ गया. सबसे पहले तो ये तो हमारा सेम फॉर्मूला चलेगा आपका. सब बाइने से क्लैपिंग. इज इट क्लियर टू यू? हाँ जी सर. टू टू बाइन से क्लैप तो क्या हो जाएगा ज के केस में स म बन जाएगा. जमा बाइन ईयर का फॉर्मूला क्या है? टू टू बाइन तो बाइन से क्लियर माइंड. बी ए आई एन ई एस टेल मी यस एंड नो. टू टू यस टू टू बाइन इल एल सब बाइन यस नो नो बाइन नो. लेकिन यहां पे नो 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 बाइन नो से क्लियर. समझ आ रहा आपको? वो बाइन ए ये तो क्लियर हो गया. बट मुझे एक बात में कंफ्यूज, जैसे कि हम वैसे फ्रेंच में जब राइटिंग करेंगे तो फिर मतलब लिखना है ये. अगर आप राइटिंग कर रहे हो कि आप बोल रहे हो कि हटा लो सर तो वो जो सिंपल वर्ब्स हैं होती हैं फिर वो कहाँ पे यूज होंगी? कुछ ऐसी वर्ब हैं जो सर के साथ लगेंगी, कुछ ऐसी वर्ब जो सिंपल लगेंगी. जैसे मेरी वर्ब है पहले या हमारी वर्ब है कुछ भी पेरचुबे. एक अच्छी वर्ब देता हूँ पेरचुबे. पेरचुबे इज माय वर्ब टू डिस्टर्ब करना. बोलो पेरचुबे. पेरचुबे इज माय वर्ब. बोलो दे रोंशे.
Répétez après moi. Dérangé. Répétez après moi, s'il vous plaît. Perturbé. Perturbé is my verb. Bolo de perturbé is my verb. Perturbé is my verb. Perturbé is to disturb. Dérangé is to disturb. Dérangé. अब ये मेरी सर्वव थोड़ी ना है ये तो यहाँ तो सिंपल ही होगा क्या होगा यहाँ पे या परच्यूब टू परच्यूब यहाँ पे थोड़ा शर्म होगा कुछ ऐसी वर्ब्स हैं पवन जो स के साथ लगती हैं और कुछ ऐसी हैं जो नहीं लगती हैं से क्लियर वो हाँ हाँ फिर सर वही तो मैं कह रही हूँ फिर हमें कैसे पता चलेगा हमें उसको प्रैक्टिस करनी है से क्लियर तो जैसे कि आपने एक वो बताई थी कि ये एतर फैम वो अलग पैटर्न है ये अलग पैटर्न है ये सर्व वर्ब्स हैं ठीक है क्योंकि सर्व वर्ब्स जो हैं हमें अब जैसे हमें एक चीज बताता हूँ जो चीज आप अपने लिए कर रहे हो यू वेक अप योर सेल्फ सर्व वर्ब यू टेक अ बाथ टू योर सेल्फ Serve, not in every case, but I'm just you dress up yourself. So serve up, sabiye is my verb to dress up. Say clear, d'accord? समझ आ रहा है आपको? ठीक है? तो सर ये कितनी verbs हैं जिसके साथ sir नहीं लगेगा? मतलब वो 170 तो हमारी serve verbs हैं जो कि main है. French में verb बहुत vast है. Clear. Okay. 117 verbs अगर आप कर लोगे, that is all good to go. लेकिन serve verbs अगर हम और आगे बढ़ेंगे लिंग्विस्टिक करेंगे फ्रेंच में हम एमफिल में जाएंगे डॉक्टरेट करेंगे फ्रेंच में तो बहुत सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी लैंग्वेज वेरी वास्ट लेकिन कितनी वर्ब्स हैं वी कैन नॉट कैलकुलेट हां लेकिन कि 100 सब वर्ब्स जो मैंने आपको दी हैं उसकी अगर आप प्रैक्टिस करोगे सो योर यू विल इजीली रैप अप योर सीएलबी 7 इजीली क्लियर उसके बाद कितने जो रेस्ट वर्ब्स हैं वो विदाउट सब वर्ब्स हैं क्लियर डेली बोलना है की जमा रे वही जमा रे वही टेक अ शार सदुशे सदुशे अब सदुशे वो करके भेजो मुझे आप सदुशे सर सामा दूषी बनेगा यमा दूष अब जैसे हमारा एक वर्ब है यमा दूष नाउ फॉर एग्जांपल जैसे मेरा एक वर्ब है व्हाट आई वुड से साबिये क्लियर क्लियर साबिये इज माय वर्ब टू ड्रेस अप वनसेल्फ साबिये से क्लियर दाको इज इट क्लियर टू यू So, मेरा एक वर्ब है संस्कृत ये कुछ वर्ब्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट पैटर्न पे हैं संस्कृत रेपते आप रे मुआ संस्कृत बोलो ये वर्ब्स जो हैं संस्कृत वर्ब ये टैप का वर्ब है संस्कृत रेपते आप रे मुआ सिलुप्ले संस्कृत संस्कृत इज माय वर्ब टू यू नो टू टेक एन एडमिशन समवेयर टू एनरोल योरसेल्फ That verb we called as Sanskrit. Kaise se la verb mixia? Sanskrit. Sanskrit. Se votre. Now, par exemple, vous participez à votre programme de langue française. You take an admission. Se votre. Oh, d'accord. Sanskrit. Je comprends. Admission. Now, par exemple, vous participez à votre cours de natation. आप कहीं पे एनरोल करते हो से क्लियर इज इट क्लियर टू यू माइंड टू से क्लियर संस्कृत इज माय वर्ब टू रजिस्टर एनरोल Enrolle. Sanskrit
कि आप कहीं पे एनरोल कर रहे हो, रजिस्टर कर रहे हो अपने आप को. इज इट क्लियर टू यू? संस्कृत क्लियर? अब वी हैव वर्ब, देखो मैं सर्व वर्ब दे रहा हूं, व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट. हम इसको करना ही करना है. बहुत इंपॉर्टेंट पैटर्न पे है. ज़ेंकियते, ज़ेंकियते, रेप्ते आपने मुआ, ज़ेंकियते, ज़ेंकियते, से क्लैर, ज़ेंकियते, सेता दी, ज़ेंकियते, टू इंक्वायर, इंक्वायरी करना. ज़ेंकियते इज टू वरी, चिंता. टेंशन मत लो. देखो मैं आपको पूरा समझाता हूँ अभी. ज़ेंकियते वर्ब इज वेरी इंपॉर्टेंट इफ यू रियली वांट टू स्पीक द लैंग्वेज टीम. इफ यू रियली वांट. सर एक बात और, ये तो जे सर ये तो ज़ेंकियते, ये ज़ेंकियते बन गया, तो फिर वो संस्कृत क्यों है? अच्छे संस्कृत वो तो आर्यन. हाँ जी हाँ जी, सॉरी सॉरी, ये यारा वो आ रही है. हाँ जी got it. Clear. Is it clear sir? क्योंकि हमारा फ्रेंच में क्या है. हाँ मैं पूरा रिकॉर्डिंग, रिकॉर्डिंग है ये पूरा. I will share the recording, don't worry. You need the recording of this session. Yes sir. हाँ देखो मैं आपको भेजता हूँ. बोलो इसको कैसे हम कॉन्जुगेट करेंगे. बोलो ज मैंकी है, बोलो ज मैंकी है, टू थैंक पहले मुझे समझो. वो ज़ेंकियत इले ज़ेंकियत. अब मैं क्या बोला? ज मैंकियत, ज मैंकियत, टू थैंकियत, बोलो मैं सादा. ज मैंकियत, बोलो मैं सादा. ज मैंकियत, टू थैंकियत, इल ज़ेंकियत, इल एल ज़ेंकियत, नूनू ज़ेंकियतो, नूनू ज़ेंकियतो, वुवु ज़ेंकियते, इल एल ज़ेंकियत, इल एल ज़ेंकियत, यस, एन आई ज़, यस, रेप्ट यहाँ पे मुआ, ज़ मैंकियत, बोलो ज़ मैंकियत, ज़ मैंकियत, टू थैंकियत, ज़ मैंकियत, टू थैंकियत, इल एल ज़ेंकियत, नूनू ज़ेंकियतो, वुवु ज़ेंकियते, गेते, इल एल ज़ेंकियत, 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 रेप्ट यहाँ पे मुआ, ज़ मैंकियत, टू थैंकियत, इल एल ज़ेंकियत, नूनू ज़ेंकियतो, वुवु ज़ेंकियते, इल एल ज़ेंकियत, से क्लियर, से क्लियर, बोलो मेरे साथ. बोलो ज मैंकियत, हैवी ना हो, मैं सेशन ही स्टॉप करना चाहता हूँ, है ना? क्लियर पवन? क्लियर सर. हाँ जी रिकॉर्डिंग में आपसे शेयर करूंगा. क्लियर? ठीक है क्लियर सर. कोई बात. ज़ेंकियते लास्ट वाला इल एल
इल एल जेंकियत हट गया वो रिकॉर्डिंग है वैसे अपने पास देखो व्हाट्सएप चेक करो रुको तो सही चेक करो व्हाट्सएप इल जेंकियत देखो ठीक है टीम सो व्हाट आई विल डू इज आई विल शेयर द रिकॉर्डिंग माय टीम ओके इज इट क्लियर टू यू यस ठीक है पवन हां जी सर ठीक है इसका इसको रिकॉर्डिंग को देखना आई विल शेयर द रिकॉर्डिंग सो प्रैक्टिस करना क्लियर ओके सर क्लियर